अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो चाइना की या जापान की सीविंग मशीन है, सिलाई वाली मशीन है, तो जब हम रिवर्स करते हैं तो रिवर्स पे धागा टांका छोटा लगाती है मशीन, और जब हम सिलाई करते हैं तो सिलाई पे बड़ा लगाती है। और जिन दोस्तों के साथ ये मसला आ रहा है दोस्तों, उन दोस्तों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। मुझे कमेंट में किसी दोस्त ने कहा था कि मेरी मशीन ये मसला कर रही है, तो मेरे लिए ये वीडियो बनाएं, ये मसला किस तरह हल होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा, और जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले जो आपने काम करना है वो सामने जो मशीन के ऊपर सामने वाली जो प्लेट लगी होगी, आपने उसको खोल लेना है। ये आपके सामने जिस तरह आपको नज़र आ रही है। उसके बाद आपने इसके जो पेज है सारे खोल लेने हैं। सामने वाली प्लेट को बाहर निकाल लेना है। दोस्तों, जिस तरह मैं आपको समझाऊंगा आपने बिल्कुल वही काम करना है, और आपकी मशीन जो टांका छोटा लगाती है रिवर्स करने पे, बैक करने पे, तो वो उसका मसला हल हो जाएगा। और जिन दोस्तों की मशीन बैक करने पर टांका छोटा लगाती है उसका मसला सिर्फ़ और सिर्फ यहीं से ही हल होगा और कहीं से नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक लाजमी करना है और मुझे बताना भी है। इसको अच्छे तरीके से एक बार खोल लें। इसको आपके सामने मैंने इसको खोल लिया है। यहाँ पे हम इसको बाहर निकालेंगे। इसका जो ये देखिए दोस्तों, ये आपने इसी तरह बिल्कुल निकाल लेना है जिस तरह मैंने आपको बताया है। इसके बाद आपने ये देखना है यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों, ये रिवर्स को मैं जब हिला रहा हूँ तो ये साथ ये इसकी लाइन हिल रही है। आपने ये देखना है कि ये जो इसके सामने ये वाला जो बुश है, ये जो जिस पे मैंने पेचकस को रखा हुआ है, स्क्रू को रखा हुआ है, आपने ये देखना है जब आप रिवर्स को दबाते हैं, जिस तरह मैं दबाने लगा हूँ इस तरह, जब आप रिवर्स को दबाते हैं, ये देखिए दोस्तों, इस तरह बिल्कुल जैसे मैं कह रहा हूँ, इस तरह जब आप रिवर्स को दबाते हैं, दबाने के बाद ये देखना है कि ये जो बुश मैं आपको बता रहा हूँ, ये वाला बुश, अगर ये बुश आपके रिवर्स के दबाने से इस लैंक के साथ हरकत करता है, तो आपने ये देखना है कि ये बुश हरकत करता है, तो आपने ये इस बुश को चेंज करना है। ठीक है दोस्तों, जब आप रिवर्स को दबाएं आपका ये बुश नहीं हिलना चाहिए। अगर आपका बुश ये हिलेगा तो आपकी मशीन बैक पे टांका छोटा करेगी, रिवर्स पे टांका छोटा करेगी। आपने इस बुश को चेंज कर लेना है, या फिर आपने इसको बाहर निकाल के अच्छे से देख लेना है कि बुश का मसला है या मशीन के बॉडी में मसला है। आपने इस मसले का हल इस तरह ही करना है, तब आपकी मशीन जो है वो बैक पे टांका छोटा नहीं करेगी। अगर आपका ये बुश हरकत करता है तो आपकी मशीन कॉलर की नोक पे भी टांका छोटा करेगी, और जहाँ पे जो ज़्यादा मोटाई वाला कपड़ा आ जाएगा वहाँ पे भी टांका छोटा करेगी, और जब आप रिवर्स करेंगे तब भी छोटा करेगी। ठीक है दोस्तों, मुझे ये देख लें, आपको समझ आ गई होगी इंशाल्लाह, उम्मीद है मुझे। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो की समझ आई हो और आपका मसला हल हुआ हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा। तो तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और जिन दोस्तों को मेरा व्हाट्सएप का नंबर चाहिए वो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा, वो वहाँ से ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, ये 5550 मॉडल है जिसको मैंने खोला हुआ है, लेकिन चाइना की कोई मशीन भी हो, जो कि हो जापान की, तो फिर भी आपका ये मसला यहीं से ही हल होगा, जो बैक पे टांका छोटा लगाती है और मशीन। ठीक है दोस्तों, चल मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।